तो दोस्तों ये क्या चीज़ है जो CO2 गन चलाते हैं या जिनको शौक है उनको पता लग गया होगा। तो दोस्तों अगर आपने CO2 सिलेंडर बाय करना है इंडिया में अपनी CO2 राइफ़ल के लिए, CO2 गन के लिए, तो हमारे पास काइज़र के, उमर-एक्स के एंड अगर आपको बल्क क्वांटिटी में चाहिए तो ऐसे खुली क्वांटिटी, बल्क क्वांटिटी में भी आप हमसे बाय कर सकते हैं। जितनी बल्क क्वांटिटी में बाय करोगे रेट उतना कम पड़ेगा। अभी इसके अंदर आई गेस 250-300 पड़े होंगे मेरे पास। एंड जितनी क्वांटिटी चाहिए आपको, 1000 पीस चाहिए, मैं 1000 पीस भी प्रोवाइड करा दूंगा। जितनी क्वांटिटी ज़्यादा लोगे रेट उतना जेन्युइन लगेगा। तो अगर बल्क क्वांटिटी में CO2 बाय करने आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं। थैंक यू।